नमस्कार, पेनी लाडू चैनल के और एक नया वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो में जानेंगे जे अगर आपका ड्राई कफ होता है या कफ होता है, गला में खुशखुशी होता है, खुजली होता है, तो न्यूरोथेरेपी के एक सिंपल ट्रीटमेंट देके आप कैसे उसको ठीक कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल टेक्निक है। थोड़ा सा पाउडर आप हाथ में ले लीजिए और कान के दोनों तरफ लगा लीजिए, यहाँ पे और इस तरह। तो फर्स्ट पॉइंट हमारा है 5 मेडुला, मतलब यहां से लेके हम यहाँ पे लेफ्ट साइड में 10 बार रबिंग करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। लेफ्ट में करने के तुरंत बाद हम राइट में करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इसके बाद 30 सेकेंड का गैप देंगे। 30 सेकेंड का गैप सोच लीजिए कि हो गया। उसके बाद हम देंगे यहां से यहाँ पे 15 मेडुला ट्रीटमेंट पीआर में काउंट होता है, तो 15 मेडुला मतलब सिंगल फिंगर से करेंगे तो 30 बार करना पड़ेगा। तो 30 सेकेंड बाद आप यहाँ पे 30 बार राउंड करना है, रबिंग करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 15 20 22 25 26 27 28 29 30। फिर इस तरफ 30 बार। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 20 25 28 29 30। तो 10 बार किया, फिर 30 सेकेंड गैप दिया, फिर 30 बार किया, फिर 30 सेकेंड गैप देना है। उसके बाद फिर आपको 10 बार रबिंग करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो 5 15 5 ये मेडुला ट्रीटमेंट है। 5 15 5 तो 5 बार मतलब 5 मेडुला मतलब 10 बार रबिंग किया, 30 सेकेंड गैप दिया, फिर 30 बार राउंड रबिंग किया, फिर 30 सेकेंड गैप दिया, फिर 10 बार रबिंग किया। इसके बाद आपको 1.5 से 2 मिनट गैप देना है। उसके बाद सेम प्रोसेस को दोहराना है। तो 3 बार इसको आपको करना है। और आपको रबिंग करना कहाँ है? यहाँ से लेके यहाँ तक। ये मेडुला ट्रीटमेंट है। मेडुला ओवरलोड का स्टिमुलेट करता है। तो ये सिंपल से ट्रीटमेंट देके आप ड्राई कफ या कफ हो रहा है, आपका गला में खुजली हो रहा है, तो इसको देके आप ठीक कर सकते हैं। तो ये ट्रीटमेंट आप अप्लाई कीजिए और इसका रिजल्ट मुझे बताइए। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ वीडियो समाप्त कर रहा हूँ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।